थाना तहसील से महज 4 किलोमीटर की दूरी पर स्थित ग्राम गावड़ी में 62 वर्षीय बुजुर्ग की 3 रोज़ पूर्व तबीयत खराब हुई थी। सर्दी, खांसी, दस्त। उनके बाद उन्हें CHL अपोलो हॉस्पिटल में भर्ती हुए थे। वहीं उसके बाद जिला चिकित्सालय ले जाया गया था। वहीं अचानक तबीयत बिगड़ने के बाद उनके सैंपल की जांच की गई, जिसकी कल शाम के बुलेटिन में रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव मिली। इसके बाद प्रशासनिक अधिकारियों द्वारा पूरे गाँव को सील कर दिया गया। वहीं आने जाने वाले रास्ते पर सख्ती से नज़र रखी जा रही। वहीं आंगनवाड़ी कार्यकर्ता द्वारा सतत लोगों को जानकारी उपलब्ध करा रही है। तो वहीं एहतियात के तौर पर परिवारजनों एवं संपर्क में आने वाले लोगों को एवं इलाज करने वाले डॉक्टर को मिलाकर 12 लोगों को यूनिवर्सल स्कूल में आइसोलेट किया गया। वहीं उनके जांच के सैंपल लिए गए हैं। वहीं रिपोर्ट आने के बाद भी स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। वहीं बाहर से आने वाले के लिए सीमाओं पर भी सख्ती बढ़ाई गई है। वहीं प्रशासनिक अधिकारी गोविंद दुबे, SDOP रविंद्र बोयट, तहसीलदार सोनम भगत, थाना प्रभारी अशोक शर्मा लगातार संपर्क में आए लोगों की जानकारी उपलब्ध करने की कोशिश कर रहे हैं। बाइट 1 SDM गोविंद दुबे, बाइट 2 SDOP रविंद्र बोयट। क्या कुछ जानकारी लगी और कितने लोगों को यहाँ पे क्वारंटाइन किया गया है आपके द्वारा? कल के मेडिकल बुलेटिन में एक व्यक्ति के पॉजिटिव होने की खबर आई है। तो इनके पूरे परिवार को और इनके जो फर्स्ट कॉन्टैक्ट थे, ऐसे मिला के कुल 13 लोगों को इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन कर रहे हैं। आज इन सभी के सैंपल लिए जाएंगे। पूरे गांव को भी जो है सैनिटाइज कराया गया है और इसके बाद यहाँ RRT की 2 टीम जो है पूरे गाँव की स्क्रीनिंग करेंगी और घर घर जाके जो है पूरी टीम जो आंगनबाड़ी और स्वास्थ्य कार्यकर्ता है वो भी लोगों की जाँच करेगी। तो इनके परिवारजनों को का यूनिवर्सल स्कूल ले जाया गया है? कहाँ पे ले जाया गया है? हाँ, हमारा इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन सेंटर यूनिवर्सल स्कूल है, वहाँ पे हम इनको रखेंगे और वहीं पे इनकी सैंपलिंग हम करेंगे। कितने लोगों को आइसोलेट किया है यहाँ पे? यहाँ उनके जो नज़दीकी परिवार के 9 लोग हैं जी, 2 डॉक्टर हैं और 1 नाई है जी। तो इनको यहाँ पे लाएँ, इनके सैंपल लेंगे और बाकी इनके जो और परिवार हैं डॉक्टर के और मेडिकल स्टोर जिनके आ रहे हैं इनको सभी को होम क्वारंटाइन कर रहे हैं। सर और के नगर में जो आज बाजार में खुलने का था तो कब तक सर संभावना रहेगी खुलने की? रिपोर्ट नहीं आएगी तब तक तो ये खुलेगा नहीं बाजार। खाली दूध डेयरी और मेडिकल को ही हम अलाउ करेंगे, बाकी कोई भी चीज़ है सभी बंद। सर नगर में और सख्ती बढ़ाई जाएगी इसको देखते हुए? बिल्कुल बढ़ाई जाएगी और सख्ती भी बढ़ाई जाएगी और अब बिल्कुल सख्तीपूर्वक कार्रवाई भी की जाएगी।